रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं शायद मेरे यूट्यूब चैनल ले मेरा करता हूँ दोस्तों। इन टाइम मैं गुजरता रहा हूँ मेडिकल कॉलेज डेरा गाजी खान दे बिल्कुल सामने से एक हादसा रोनमा क्या बैठा और तो वर्ल्ड कप में ये बिल्कुल ये फुटपाथ ही देखो कितना ऊंचा सारा फुटपाथ है, बिल्कुल ये क्रॉस करके ले गई है। काफ़ी स्पीड दे विच है जी उतो भी टकरांदी हुई। एक दरख्त भी आ, दरख्त को भी चाहती गई है। गाड़ी की फ्रंट साइड तो दोस्तों तबाह थी गई, लेकिन खुशकिस्मती है कि बंदा बच गए। स्पीड है चलती ना क्या पता कहीं को बचावन की कोशिश की क्या स्पीड जाई ना बचावन की कोशिश करते उत्ते चढ़ा है जंप करने उत्ते चढ़ा है वो जवान छोड़ा स्पीड चले हो गए ना। ये पावर स्टीयरिंग है, इशारा जा रही नजर को एयर बैग बचे रब बचे ने आसरा है। आसरा तो जिन्ना भला है आधा के लिए साथ है बंदा बता ये ट्रैक में लगता है बंदा है ही मैंने चार बंदा ये पे दोस्तों बुरी तबाह थी कि गाड़ी काफ़ी ज़्यादा स्पीड दे कंट्रोल नहीं थी गाड़ी। दरख्त को भी चाहती है ये खंबे देखो ना तो मजीद भी नुकसान करे। ये दोस्तों जिमें किता को दसे से पहले ऐसा ये कूने मुने हादसा था कार का जैसे जानी नुकसान तो कह नहीं था, लेकिन माली नुकसान भी थे, थोड़े बहुत ज़ख़म भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह के जान उन्हें दी सेफ रह गई है। बाकी तुसा दोस्तों को गुजारिश है कि ये गाड़ी तो ठीक है, गाड़ी को बंदा गाड़ी के तरीके से ही चलावे तो ठीक है, गाड़ी को जहाज़ ना बनावे। तो काफ़ी ज़्यादा स्पीड दे विच हन जेड़ा कि हादसा दो नमात है।